Hello everyone, myself Khyati Vyas from JMP English Medium Saraswati Group of Education. Today I am conducting this session for grade 3. Subject is SS. We are discussing chapter number 2, that is My India, Festivals and Dances. So, in this chapter we have already completed 3 sessions. This is my session number 4. In previous 3 sessions, I have already completed explanation of this chapter. So, in today's session, we will continue with the exercise of this chapter that is given in your textbook page number 281. In this exercise, you are given main questions like map the following, true or false, choose the correct answer, unscramble the letters to form the correct words and answer the following questions. So, ye main questions hai. तो इन क्वेश्चंस में जो आपको दिए गए हैं ये हम आज सॉल्व करेंगे इस वीडियो के थ्रू. सो लेट अस स्टार्ट सॉल्विंग. बिफोर आई स्टार्ट सॉल्विंग द एक्सरसाइज प्लीज टेक पेंसिल एंड इरेजर विथ यू. आप अपने साथ एक पेंसिल इरेजर लिख लेंगे ताकि जैसे जैसे हम एक्सरसाइज सॉल्व करते जाए तो उनके आंसर्स आप पेंसिल की मदद से टेक्स्ट बुक में टिक कर लोगे. क्लियर? तो चलो let us start with question number 1. Map the following. Let me read column A for you. A. Gidda. B. Garba. C. Kumar. D. Lavani. E. Chao. Now column B. Number 1. Maharashtra. 2. Rajasthan. 3. Punjab. 4. Odisha. 5. Gujarat. So now answer देख लेते हैं. Column A, option A Gidda. Answer is column B, option 3 Punjab, क्योंकि ये पंजाब का folk dance है. Next column A, option B Garba. Answer is column B, option number 5 Gujarat. Next column A, option C, Ghumar. Answer is column B, option number 2, Rajasthan. Next, column A, option D, Lavani. Answer is column B, option number 1, Maharashtra. Next, column A, option E, Chao. Answer is column B, option number 4, Odisha. So now let's check if you have marked correctly all the answers. You will match A with number 3, B with number 5, C with number 2, D with number 1 and E with number 4. Let's move on to the next main question, that is true or false. So write T for true and F for false. So let's start solving that. A. Some festivals are connected with religious events. Kuch festival religious events se connected hote hain? Yes, it is true. Jaise ke Navratri. Navratri mein hum log religious event matlab Durga Mata ki puja ke liye karte hain. Then होली क्यों सेलिब्रेट करते हैं? क्योंकि होलिका का दहन हुआ था उस दिन. दिवाली क्यों सेलिब्रेट करते हैं? राम भगवान अयोध्या लौट कर आए थे. तो रिलीजियस इवेंट से कनेक्टेड है ना ये फेस्टिवल. तो इट इज ट्रू. सो राइट टी. नेक्स्ट बी. गॉडेस दुर्गा इज द गॉडेस ऑफ लर्निंग. गॉडेस दुर्गा जो है वो लर्निंग के लिए है. इज इट ट्रू? No, it is false. So write F. Goddess of learning कौन है? सरस्वती है. दुर्गा नहीं है. So this is false. Next C. Huge processions are taken out on Diwali. Diwali के दिन बड़े-बड़े procession जुलूस निकाले जाते हैं. No, false. So write F. Next D. जैन्स सेलिब्रेट महावीर जयंती. जैन लोग महावीर जयंती सेलिब्रेट करते हैं. इज इट ट्रू?
Yes, it is. So write T. Next E. Pongal is religious festival. Pongal एक religious festival है? No, वो एक harvest festival है. So this is false. Write F. Now let's check your answers. A true, B is false, C is false, D it's true, E false. Now let's move on to the next main question. Choose the correct answer. तो यहाँ पर fill in the blanks दी गई हैं. इन blanks के answer को options में दिए गए हैं. Correct option को आपको tick करना है. So let's start that. A. People worship goddess dash on Diwali. Diwali के दिन किस goddess, किस माता जी की पूजा होती है? Number one सरस्वती, number two लक्ष्मी, number three दुर्गा, number four पार्वती. Answer is number two लक्ष्मी. Next B. I'm sorry. Dash is the harvest festival. इनमें से कौन सी हार्वेस्ट फेस्टिवल है? नंबर वन बसंत पंचमी, नंबर टू ईद उल फितर, नंबर थ्री ओणम, नंबर फोर नन ऑफ दीज. आंसर इज नंबर थ्री ओणम. नेक्स्ट सी. डैश इज अ क्लासिकल डांस. इनमें से क्लासिकल डांस कौन सा है? नंबर वन कथकली, नंबर टू बीहू, नंबर थ्री छाओ, नंबर फोर नन ऑफ दीज. आंसर इज नंबर वन कथकली. नेक्स्ट डी. डैश इज अ फोक डांस. ये एक फोक डांस है. नंबर वन घूमर, नंबर टू कथकली, नंबर थ्री भरतनाट्यम, नंबर फोर मोहिनी अट्टम. आंसर इज नंबर वन घूमर. नेक्स्ट ई. Hymns are sung in dash. Hymns are sung in dash. Options are number one church, number two darga, number three temples, number four gurudwaras. Answer is number one church. Churches. So let's check your answers. A. Answer is option number two. B. Answer is option number three. C. Answer is option number one. D. Answer is option number one. E. Answer is option number one. Let's move on to the next main question. Unscramble the letters to form the correct words. In letters में से आपको correct word देखना है. कुछ statement दी है, उनके answers jumbled letters में है. तो उन जंबल लेटर्स को रीअरेंज करके करेक्ट आंसर्स आपको बताने हैं. लेट अस स्टार्ट. ए. अ सिख फेस्टिवल. ये एक सिख फेस्टिवल है, सिख लोग इसे सेलिब्रेट करते हैं. आंसर इज गुरुपूरब. गुरुपूरब. नेक्स्ट बी. अ फेस्टिवल इन केरला. ये एक केरला में सेलिब्रेट किया जाने वाला फेस्टिवल है. Answer is Onam. Answer is Onam. Next C. A classical dance. ये एक classical dance है. Answer is Kathak. Kathak. Next. Chanting in temple. Temple में जो repeated एक ही बार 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 सुनाई देता है उसे chanting कहा जाता है. करेक्ट. आप जैसे ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय करते हो तो वो चैंटिंग है. क्यों? क्योंकि रिपीटेड बोलते हो. तो ये चैंटिंग इन टेम्पल्स, टेम्पल में जो चैंट होता है वो क्या होता है? श्लोकास. क्या होता है? श्लोकास. नेक्स्ट. अ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट. ये एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है. आंसर इज शहनाई. शहनाई. क्लियर. So let's check your answers. A. Gurupurab. B. Onam. C. Kathak. D. Shlokas. E. Shehnai. Now let's move on to the next.
पेंसिल नीचे रख दोगे एंड लिसन टू द एक्सप्लेनेशन केयरफुली. लेट्स स्टार्ट विथ क्वेश्चन ए. व्हाई इज होली कॉल्ड द फेस्टिवल ऑफ कलर्स? होली को फेस्टिवल ऑफ कलर्स क्यों कहा जाता है? आंसर इज पीपल सेलिब्रेट होली बाय स्प्रिंकलिंग एंड थ्रोइंग कलर पाउडर ऑन ईच अदर. एक दूसरे पर कलर पाउडर फेंक के सेलिब्रेट करते हैं. दैट इज व्हाई होली इज कॉल्ड फेस्टिवल ऑफ कलर्स. इसीलिए होली को फेस्टिवल ऑफ कलर्स कहा जाता है. नेक्स्ट बी. हाउ इज ईद उल फितर सेलिब्रेटेड? ईद उल फितर को किस तरह से सेलिब्रेट किया जाता है? आंसर इज ऑन ईद उल फितर पीपल वेयर न्यू क्लोथ्स एंड ऑफर प्रेयर्स और नमाज एट द मॉस्क. प्रेयर या नमाज करते हैं मॉस्क में जाके. ईदी और मनी इज गिवन टू चिल्ड्रेन. बच्चों को ईदी या पैसे दिए जाते हैं. पीपल ऑल्सो ईट सेवई. सेवई खाते हैं लोग. सेवई क्या है? अ टेस्टी स्वीट डिश मेड ऑफ जैगरी मिल्क एंड वर्मिसेली. गुड़ दूध और वर्मिसेली से सेव से बनाया जाता है सेवई. नेक्स्ट सी. व्हाई इज क्रिसमस सेलिब्रेटेड? क्रिसमस क्यों सेलिब्रेट करते हैं हम? आंसर इज क्रिसमस इज सेलिब्रेटेड टू मार्क द बर्थ ऑफ जीसस क्राइस्ट. जीसस क्राइस्ट के जन्म को सेलिब्रेट करने के लिए, बर्थडे को सेलिब्रेट करने के लिए मनाया जाता है. स्पेशल प्रेयर्स आर हेल्ड इन चर्च. चर्च में स्पेशल प्रेयर्स रखे जाते हैं. क्रिसमस ट्रीज आर डेकोरेटेड. क्रिसमस ट्री को डेकोरेट करते हैं. चिल्ड्रेन बिलीव दैट सांता क्लॉज ब्रिंग्स गिफ्ट्स फॉर देम. केक्स एंड ग्रीटिंग कार्ड्स आर एक्सचेंज. बच्चों के लिए सांता क्लॉज गिफ्ट लाता है ऐसा माना जाता है और एक दूसरे के साथ हम लोग केक्स कार्ड्स एंड गिफ्ट्स को एक्सचेंज करते हैं. क्लियर? नेक्स्ट डी. नेम सम इंडियन डांस फॉर्म्स. इंडियन डांस फॉर्म्स के नाम बताने. आंसर इज सम इंडियन डांस फॉर्म्स आर कथक, ओडिसी, मणिपुरी, कथकली एंड भरतनाट्यम. नेक्स्ट ई. व्हाट आर द टू टॉप फॉर्म्स ऑफ इंडियन क्लासिकल म्यूजिक? इंडियन क्लासिकल म्यूजिक के दो अलग अलग फॉर्म्स कौन कौन से हैं? आंसर इज टू फॉर्म्स ऑफ इंडियन क्लासिकल म्यूजिक आर हिंदुस्तानी एंड कर्नाटिक म्यूजिक. नेक्स्ट क्वेश्चन एफ. क्वेश्चन एफ में सॉल्व द करेक्ट क्रॉसवर्ड पजल विद द हेल्प ऑफ क्लू गिवन बिलो. क्रॉसवर्ड पजल दी गई है जिनके आंसर्स आपको ढूंढने हैं. मैं वहां पर आपको आंसर्स बताऊंगी बट जो आपको बुक में लिखना है सीडब्ल्यू में वो आपको मेरी पीडीएफ में से देखकर पता चल जाएगा. आंसर्स यहां पर एक बार डिस्कस कर लेते हैं. सो अक्रॉस. अक्रॉस का मतलब क्या है? जो इस तरह से लिखा जाए उसे अक्रॉस कहते हैं. नीचे नीचे लिखते हैं तो उसे डाउन कहते हैं. तो यहां पर अक्रॉस एंड डाउन ये दो सेक्शंस दिए गए हैं. अक्रॉस मतलब क्या है? अक्रॉस जो है वो आपको क्रॉस में लिखना है. मतलब कि बॉक्सेस यहां पर दिए गए हैं इस तरह से कुछ बॉक्सेस हैं तो ये अक्रॉस होंगे. ये क्या होंगे? अक्रॉस. डाउन का मतलब है कुछ बॉक्सेस इस तरह से हैं तो उन लाइंस के आंसर्स जो है वो आप ये डाउन में लिखोगे. और यहां पर बॉक्स की कॉर्नर में नंबर 1, 2, 3, 4, 5 ऐसे दिए होंगे. तो 1 का अगर क्वेश्चन है और अक्रॉस में आंसर आएगा तो आप यहां लिखोगे. और अगर 3 नंबर फॉर एग्जांपल या 4 नंबर ले लो. 4 नंबर का अगर आप देखो तो वो डाउन में है. 4 नंबर का क्वेश्चन है वो डाउन में है तो 4 नंबर यहां लिखा होगा तो आप उसका आंसर इस तरह से नहीं लिखोगे. वो नीचे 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 एक के नीचे एक एक आएगा. क्लियर? तो इस तरह से आप आंसर लिखोगे. यहां पर मैं आंसर डिस्कस करूंगी. ओके? आंसर डिस्कस करने के बाद
जो पीडीएफ है उसमें ऑलरेडी मैंने ये सॉल्व किया हुआ है, तो ये आपको भी करना है। तो लेट अस स्टार्ट। ओके, अक्रॉस मतलब इस तरह से लिखना है, अक्रॉस मतलब आंसर जो भी है, तो एक एक लेटर उस आंसर का, एक एक लेटर जो है वो यहां पर एक एक बॉक्स में एक लेटर लिखना है। द फोक डांस ऑफ महाराष्ट्र, महाराष्ट्र का फोक डांस कौन सा है? यस, डू यू रिमेम्बर इट? कौन सा है? इट इज लावणी, लावणी। तो अब आप कैसे लिखोगे? अक्रॉस है तो एल ए वी एन आई, लावणी। नंबर वन जहां पर लिखा है, इस तरह से नंबर वन जहां लिखा है वहीं पर आप नंबर वन का आंसर लिखोगे। क्लियर? नेक्स्ट नंबर टू, गॉडेस सरस्वती इज वर्शिप्ड ऑन दिस डे, इस दिन सरस्वती माता जी की पूजा होती है। यस, क्विज फेस्टिवल में सरस्वती माता जी की पूजा होती है, गॉडेस सरस्वती की पूजा। यस, इट इज बसंत पंचमी, बसंत पंचमी के दिन लिखा, ये भी अक्रॉस में ही है। तो नंबर टू जहां पर इस बॉक्स में जैसे वन है, तो इसी तरह से टू जहां पर लिखा हो, फॉर्मेट में टू लिखा होगा, तो वहां अक्रॉस में लिखोगे बसंत पंचमी। बसंत एंड पंचमी के बीच में कोई भी स्पेस नहीं देनी है, तो आप बसंत और पंचमी के बीच में कोई भी बॉक्स ब्लैंक नहीं छोड़ोगे। क्लियर? नेक्स्ट नंबर थ्री, इट इज सन एट दरगाह, मुस्लिम जहां पर प्रेयर के लिए जाते हैं दरगाह, तो वहां पर क्या गाया जाता है? इट इज कव्वाली, व्हाट इज इट? कव्वाली। तो आप ये भी अक्रॉस में लिखोगे, कॉर्नर में जहां पर नंबर थ्री लिखा होगा, क्योंकि ये थ्री नंबर वाला हम सॉल्व कर रहे हैं, तो नंबर थ्री जहां पर कॉर्नर में लिखा हो, तो वहां अक्रॉस में आप लिखोगे कव्वाली। क्लियर? नेक्स्ट, अब हम डाउन वाले लेंगे, मतलब इस तरह से नीचे लिखना है। नंबर फोर, तो यहां पर नंबर फोर मैंने लिखा है, तो इस तरह से जो भी आंसर आए फोर का, वो इस तरह से डाउन लिखोगे। जीसस क्राइस्ट इज बिलीव टू हैव कम बैक टू लाइफ ऑन दिस डे, मैंने बोला था जीसस क्राइस्ट मरने के दो दिन बाद फिर से जिंदा हुए थे, ऐसा माना जाता है। तो उस दिन हम क्या सेलिब्रेट करते हैं? क्या सेलिब्रेट करते हैं? यस, इट इज ईस्टर। तो आप यहां डाउन में इस तरह से लिखोगे ई ए एस टी ई आर, ईस्टर। बी केयरफुल, यहां पर नंबर जो है वो केयरफुली देख लीजिएगा, ये फोर नंबर का है, तो फोर नंबर वाले से ही लिखोगे आप। फोर नंबर का बॉक्स कौन सा है, वहां से स्टार्ट करना है। क्लियर? नेक्स्ट नंबर फाइव, द क्लासिकल डांस फ्रॉम नॉर्थ इंडिया, नॉर्थ इंडिया में से क्लासिकल डांस कौन सा है? इट इज कथक, कथक। तो ये भी आपको डाउन में ही लिखना है, एक के नीचे एक अल्फाबेट्स आएंगे। नंबर फाइव है, तो नंबर फाइव वाले बॉक्स से ही स्टार्ट करोगे। नेक्स्ट नंबर सिक्स, द हार्वेस्ट फेस्टिवल ऑफ केरला, केरला का हार्वेस्ट फेस्टिवल कौन सा है? तो नंबर सिक्स वाले बॉक्स में आप उस आंसर को लिखोगे। आंसर इज ओणम, आंसर इज ओणम। तो जब आप ये क्रॉस, मतलब अक्रॉस एंड डाउन फिल करोगे, तो कुछ अल्फाबेट्स कॉमन मिलेंगे, तो उन्हें दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी किसी और के स्पेलिंग में वो अल्फाबेट आ गया होगा, तो उस अल्फाबेट को उसी बॉक्स में फिट रहने दीजिए, और दूसरे वाले आंसर के साथ ये अल्फाबेट भी मिक्स हो जाएगा। क्लियर? ओके, सो हियर वी कम टू द एंड ऑफ डिस्कशन।
of the exercise given in the textbook related to this chapter. तो इस chapter की exercise हमने discuss कर ली है. PDF में आपको भेजूंगी जिसमें मैंने CW work दिया है, तो ये आपको भी complete करना है. Clean handwriting, neat and clean book and no spelling mistakes. Spelling mistakes नहीं होने चाहिए. ये crossword जो है वो भी आपको मैंने भी अपनी CW में draw किया है, तो carefully pencil की मदद से इसे draw कीजिएगा और इनके answers को fill कीजिएगा. Clear? So next session we'll start with the new chapter, that is New Delhi. तो आज का सेशन हम यहीं पर खत्म करते हैं और आज के सेशन में जो भी मैंने आपको समझाया, जो भी मैंने आंसर्स आपको एक्सप्लेन किए हैं, वो आई होप कि आपके समझ में आ गए होंगे. अगर कोई डाउट्स है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हो. क्लियर? बट बी केयरफुल, आपको सारा का सारा वर्क CW में कंप्लीट करना है. ये मैथ द फॉलोइंग है या फिर ट्रू और फॉल्स, चूज द करेक्ट आंसर, तो ये भी आप कंप्लीट करोगे. स्पेशली चूज द करेक्ट आंसर में कुछ बच्चे ऑप्शंस नहीं लिखते, डायरेक्ट आंसर जो है करेक्ट आंसर वही लिखते हैं. प्लीज डू नॉट डू दैट, क्योंकि हम भी अपनी CW में आपके लिए मेहनत करते हैं, तो ये आपकी ड्यूटी है कि आप भी सामने से अच्छा रेस्पॉन्स दो. ओके, सो चलो लेट मी टेक योर लीव नाउ. See you in the next session. Bye.